एवरीवन, वेलकम टू रिकॉग्निशन आईएएस। ये लॉ सीरीज है रिकॉग्निशन आईएएस की, जिसमें आपको जुडिशरी के लिए और यूपीएससी लॉ ऑप्शनल के लिए और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए लॉ कॉन्सेप्ट मिलेंगे, क्विक लॉ कॉन्सेप्ट मिलेंगे। सफिशियंट है इस जो भी टॉपिक इसमें डील होगी, ये जो नोट्स मिलेंगे आपको, जो भी पीपीटी मिलेंगी, वो सफिशियंट होंगे। अगर आप एज इट इज एग्जाम में इसे लिख दें तो काफ़ी अच्छा मार्क्स मिल जाएगा। तो ये मेरा पहला वीडियो है लॉ ऑफ टॉट पे, और लॉ ऑफ टॉट्स अब जो भी कहना चाहें, ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है, जो कि बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, लॉ के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सिलेबस में इंक्लूडेड है। लाइक यूपीएससी मेंस के और लॉ ऑप्शनल में, पीसीएसजे, बहुत सारे स्टेट के पीसीएसजे में ये सिलेबस में है, और यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को तो ये पढ़ना ही होता है। तो दिस सब्जेक्ट इज़ क्वाइट ईजी एंड मार्क्स फेचिंग सब्जेक्ट। सो लेट्स स्टार्ट विथ लॉ ऑफ टॉट, एंड टूडेज वीडियो इज ऑल अबाउट नेचर एंड डिफिनेशन ऑफ टॉट। बिफोर स्टार्टिंग आवर वीडियो, लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ टू यू। सेल्फ निहारिका राय, आई एम ए प्रैक्टिसिंग एडवोकेट इन दिल्ली हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट, एंड आई हैव माई सेल्फ अपियर्ड इन वेरियस जुडिशरी इंटरव्यूज। सो लेट्स स्टार्ट विद आवर फर्स्ट वीडियो। So before starting the definition, but first we should know what is law of tort or law of torts. मैं law of tort ही use कर रही हूँ, ये understood है कि ये दोनों के लिए मैं कह रही हूँ। So law of tort is that branch of law in which a person who has suffered harm or injury by the act of another may claim damage in a civil suit. Essential part of law of thought is that you can claim damage in a civil suit, not in a criminal suit, not in a criminal petition or case, it is a civil suit. So but the most important thing about law of thought is that it is not codified. Matlab ye kisi statute mein nahi milega hame, and jo Indian court hai, jo what they follow is English common law of thought. So they have developed over the time by the judicial decision and opinion. There is no codified rules and set of rules that you have to follow this. This is a law of tort book. No, they have developed over the time by the judicial decision. जैसे जैसे cases आते गए, उनके पास जैसे जैसे situation आती गई, वैसे वैसे ये develop होता गया. So it is based on the English common law and it is a civil wrong. So what is law of tort? It is French word tort has been derived from Latin term tortium, which means to twist. Thus, it implies a conduct which is not lawful, which is twisted, crooked, or unlawful. We can say it is a wrong, which is not right. It is an unlawful act. A tort is a violation of right of a person, or we can say a breach of duty by one person who has duty toward another person. So it is a civil wrong, it is a breach of duty by one person who have duty toward another, or it is a violation of right of a person. So let's see definition. देखने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि हम इंडिया में we don't have much very much tort litigation in India because of our lack of consciousness about our right, or spirit of forgiveness, or spirit of tolerance. तो बहुत सारे ऐसे cases हैं, जैसे medical negligence हो गया, food adulteration हो गया, तो हम उसे report ही नहीं करते हैं. जब हम report ही नहीं करते हैं तो हम litigation में नहीं जाते, litigation में जाते तो चीज़ें develop नहीं होती हैं. So India में बहुत ही कम use है law of tort का, अभी तक use हुआ है, पर over the time जैसे हम देख लें कि MC मेहता वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया हम देखें तो हमारी कंट्री में भी धीरे धीरे इसका यूज़ बढ़ रहा है, बिकॉज वी आर गेटिंग मोर कॉन्शियस अबाउट आवर राइट, टॉलरेंस थोड़ी कम हो रही है इलीगल चीज़ों की अगेंस्ट में. तो ये इस तरीके से डेवलप हो रहा है, टॉट ऐसे ही डेवलप होता है. 200 साल पहले जो सिचुएशन थी वो आज नहीं, आज ह्यूमन सोसाइटी मच कॉम्प्लेक्स हो गई, तो इन दिस सिनेरियो लॉ ऑफ टॉट बिकम वेरी इंपॉर्टेंट branch of law. So according to Salomon, it is a civil wrong for which the remedy is a common law action for unliquidated damage. What do you mean by unliquidated damage? Unliquidated damage, wo damage hota hai jo pehle se determined nahi hota hai.
जब केस आता है हम उसे देखते हैं कि कितना अमाउंट का डैमेज हुआ है, क्या चीज़ का डैमेज हुआ है, किस तरीके का डैमेज हुआ है, वेदर इट इज इंटेंशनल और नॉट, और उस पर बेस करके कितना हार्म सफर हुआ है उस पर बेस करके हम वो डैमेज एसेस करते हैं. दिस इज कॉल्ड अनलिक्विडेड डैमेज एंड विच इज़ नॉट एक्सक्लूसिवली द ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट और द ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और द मेयरली इक्विटल ऑब्लिगेशन. सो ये ना ही ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है, ना ही ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है, और ना ही मेयर इक्विटेबल ऑब्लिगेशंस है. सो अकॉर्डिंग टू फेसर इट इज़ ए इन्फ्रिजमेंट ऑफ राइट इन रैम ऑफ ए प्राइवेट इंडिविजुअल गिविंग ए राइट ऑफ कम्पनसेशन एट द सूट ऑफ इंजर्ड पार्टी. वॉट इज राइट इन रैम? राइट इन रैम इज अ राइट अगेंस्ट ऑल द वर्ल्ड. नो वन इज अलाउड टू हर्ट योर लीगल राइट, इन्फ्रिंज योर लीगल राइट. यू हैव दिस राइट अगेंस्ट ऑल द वर्ल्ड, नॉट टूवर्ड अ स्पेसिफिक पर्सन. तो हु एवर इन दिस एंटायर वर्ल्ड विल इन्फ्रिंज योर लीगल राइट, दे हैज टू पे द डैमेज. सो लॉ ऑफ टॉर्ट, दे आर टू बेसिक प्रिंसिपल ऑफ लाइबिलिटीज. वॉट इज बेसिक प्रिंसिपल ऑफ लाइबिलिटी? हाउ विल असेस द लाइबिलिटी ऑफ द पर्सन हु हैज ब्रीच द लीगल राइट ऑफ अनदर पर्सन? सो दे आर टू थ्योरीज दे आर रिगार्ड द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ लाइबिलिटी. फर्स्ट थ्योरी सेज दैट ऑल इंजुरी डन बाय ए पर्सन टू अनदर पर्सन आर टॉट अनलेस देयर इज सम जस्टिफिकेशन रिकॉग्नाइज्ड बाय द लॉ. अ सेकेंड थ्योरी सेज अबाउट देयर इज अ डिफिनिट नंबर ऑफ टॉट्स आउटसाइड विच लाइबिलिटी इन टॉट डज नॉट एग्जिस्ट. सो लेट्स टेक वन बाय वन. फर्स्ट थ्योरी, लेट्स टेक फर्स्ट थ्योरी कि टेक एन एग्जाम्पल. If I injure my neighbor, he can sue me in tort whether the wrong happened to have a particular name like assault, deceit or slander, and I will be liable if I cannot prove lawful justification. This led to the wider principle that all unjustifiable harms are tortious. This enabled the court to create new torts and make defendant liable irrespective of any defect in the pleading of the plaintiff. This theory rightly recognized the legal maxim ubi jus ibi remedium, where there is a right there is a remedy. So according to this theory, if I injure my neighbor, main apne padosi ko aise harm karti hu, he can sue me in tort whether that harm jo maine harm use kiya hai, whether it has name like assault या वो battery या deceit है या slander जो भी है, but अगर मैं ये proof नहीं कर पाती हूँ कि जो मैंने harm किया है वो justifiable है कि नहीं है, अगर नहीं है तो I have to suffer the damage. कि जो भी ये theory ये बताती है कि जो भी action किया गया है वो अगर justifiable नहीं है law के द्वारा तो वो tortious होता है और उसके लिए हमें compensation pay करना पड़ता है. This theory is supported by Winfield and Pollock. The fact that new torts are recognized from time to time support this theory. जो दो साल पहले law था tort का, आज जितने हैं वो उतने उस वक्त नहीं थे. वो over the time they have developed according to situation and cases, and this theory absolutely suits that this concept. कि fact new torts are recognized from time to time support this theory. For example, negligence became a new specific tort only by the 19th century. Or similarly, you can take the rule of strict liability was laid down in Rayland versus Fletcher. The rule of absolute liability in relation to hazardous enterprises was laid down in M.C. Mehta case. So in this way, Indian courts also resorted to this theory in M.C. Mehta versus Union of India case. So let's come to the second theory. According to the second theory, the law of torts consists of clear set of pigeonhole, each containing a specific tort like assault, battery, false imprisonment, slander, etc. If the defendant's wrong will not fit in any of these pigeonhole, he has committed no tort. You can say in different words, the plaintiff wins his case only when he proves as to what particular tort the defendant has to committed against him.
So there is no general or basic principle of liability according to this theory, but there is only a specific rules. This theory is supported by Salmon. Salmon has said, just as criminal law consists of a body of rules establishing specific offense, so the law of torts consisting of body of rules establishing specific injuries. His book is called as Law of Torts, not Law of Tort. So according to this theory, there are few clear set of rules, and every act, a harmful act, what is in action, has to fit this rule. And if that action has not fitted in these pigeonholes, they are no tort. They have to fulfill the requirement of this, take an example of assault. That particular act of a wrongdoer has to fulfill all the requirement of to law to consider as a tort of assault. अगर वो नहीं कर पाते हैं, वो सारी चीज़ें नहीं कर पाते हैं, तो ये कोई उनके लिए ये कोई tort नहीं है, court के लिए कोई tort नहीं, अगर prison hold में वो satisfied नहीं होते हैं तो सिर्फ specific जो torts है, अगर आपका act उसमें आता है तो वो tort होता है, otherwise ये tort नहीं होता है. So I hope आप ये समझ रहे हैं कि लाइबिलिटी की टू थ्योरीज है, और अकॉर्डिंग टू सेकेंड थ्योरी देयर इज नो जनरल और बेसिक लाइबिलिटी प्रिंसिपल ऑफ लाइबिलिटी, ओनली स्पेसिफिक रूल दिए हैं. अगर आपका एक्शन जो रॉन्ग एक्शन है, अगर क्रूकेड एक्शन है, ट्विस्टेड एक्शन जो है, अनलॉफुल एक्शन जो है आपका, अगर उसमें फिट होता है उसके एसेंशियल्स में, उसके इंग्रीडियंट में, तो ही आपका वो टॉट है, स्पेसिफिक टॉट है, अदरवाइज वो कोई टॉट नहीं होता है. तो दिस इज अ डिफरेंस बिटवीन लॉ ऑफ टॉट एंड लॉ ऑफ टॉट्स. बट इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है. टाइम टू टाइम कोर्ट दोनों को फॉलो करती रहती है, बट इन रिसेंट टाइम वी कैन सी अ इंक्लिनेशन टुवर्ड लॉ ऑफ टॉट. द लॉ ऑफ टॉट हैज इन द मेन बीन डेवलप बाय द कोर्ट्स प्रोसीडिंग फ्रॉम सिंपल प्रॉब्लम टू अ प्रिमिटिव सोसाइटी टू दोज ऑफ अवर प्रेजेंट कॉम्प्लेक्स सिविलाइजेशन. वी कैन सी आवर डिसीजन ऑफ कोर्ट इन दोनोगे वर्सेस स्टीवेंसन 1932 शोज दैट द लॉ ऑफ टॉट इज स्टीडली एक्सपेंडिंग एन आइडिया ऑफ इज बींग क्रिब्ड केबिंड कन्फाइंड इन अ सेट ऑफ पिजन होल इज अनटेनेबल. मतलब इट इज नॉट एक्सेप्टेबल इन टूडेज वर्ल्ड. नाउ सो दिस आर द टू बेसिक प्रिंसिपल ऑफ लाइबिलिटी इन लॉ ऑफ टॉट. और वी कैन नाउ वी कैन सी एरिया प्रोटेक्टेड बाय लॉ ऑफ टॉट. तो किस किस एरिया को टच करता है लॉ ऑफ टॉट. अगर आपको कुछ हार्म होता है इस एरिया में, तो यू कैन फाइल अ सिविल सूट फॉर क्लेमिंग योर डैमेज. कंपनसेशन इज अ डैमेज. द एरिया इज अ पर्सनल एंड प्रोप्राइटरी इंटरेस्ट, रिपुटेशन, लिबल एंड सिलेंडर, इंटरेस्ट इन इकोनॉमिक रिलेशन लाइक कॉन्स्पिरेसी, पासिंग ऑफ डिजीज एक्सेट्रा, इंटरेस्ट इन फैमिली रिलीजन्स, relations extend to which the parents may sue in respect of injury to their children, interference with judicial prosecution, malicious prosecution, miscellaneous interest, else extra वगैरह, right to vote. So this is law of tort, a two theories of basic principle of liability in tort or law of tort. Now let's come to the next slide. So often it happens that we get confused with law of tort and crime, law of tort and law of trust, breach of contract and breach of so it's better to have very clear idea before starting a subject. Hamesha aap is baat pe dhyan dijiye ki pehla question aapke dimag mein hona chahiye ki ye subject hai kya, what is this subject and why we are reading this subject. Ab law of tort kya hai, is a civil wrong, ye subject pura based hai us pe, कोडिफाइड नहीं है, इंग्लिश लॉ पे बेस्ड है. हम जहाँ क्रिमिनल में नहीं जा सकते, वो हम सिविल में जाके कंपटीशन हर चीज़ का क्रिमिनल सॉल्यूशन ही होता है. क्रिमिनल लॉ ऑफ सिस्टम इज बेस्ड ऑन पनिशिंग द ऑफेंडर, पर लॉ ऑफ टॉट इज बेस्ड ऑन कंपनसेटिंग द विक्टिम, पर्सन टू विथ होम रॉन्ग एक्ट हैज बीन डन. सो बेसिक डिफरेंस है दोनों के अप्रोच में. तो it's better to understand difference between these two subject and then why and what is the relevancy of studying this subject in our in Indian legal system. So if aap agar ye karna seekh jaye ki pehle subject start karne se pehle zarur ek bar apne aap ko puche ki kyu kya hai ye subject, hum kyu padh rahe hain. Agar ek clear idea aapko mil jata hai to baki ja
सेट ऑफ रूल्स यू जस्ट हैव टू मार्कअप. बस बेसिक क्लियर होना चाहिए कि क्या है ये सब्जेक्ट. सो चलते हैं आगे. लेट्स टेक अ डिफरेंस बिटवीन लॉ ऑफ टॉर्ट एंड क्राइम. अ टॉर्ट इज अ प्राइवेट रॉन्ग एंड कॉल्ड एज अ सिविल रॉन्ग एज दे आर लेस सीरियस इन नेचर, वेयर एज क्राइम इज अ पब्लिक रॉन्ग एंड मोर सीरियस इन नेचर. सो लॉ इज अ प्राइवेट रॉन्ग एंड क्राइम इज अ पब्लिक रॉन्ग. द क्राइम विच आर लेस सीरियस इन नेचर वी टर्म इज अ लॉ ऑफ टॉर्ट एंड वी कैन क्लेम कंपनसेशन फॉर दैट. इन दैट नो पनिशमेंट विल बी गिवन टू द रॉन्ग डूअर, बट इन मोर सीरियस क्राइम इज अगेंस्ट द पब्लिक रॉन्ग एंड इट इज टर्म एज अ क्राइम. सिंस टॉर्ट इज अ प्राइवेट रॉन्ग द इंजर्ड पार्टी हिमसेल्फ हैज टू फाइल अ सूट एज अ प्लेंटिफ. On the other hand, public wrong is the wrong against the public at large or against the state. Criminal proceeding against the wrongdoer is brought by the state. So, tort क्या ये private wrong है? एक individual की right, दूसरे individual ने infringed की. तो जो suit होगा वो जो person जिसको harm हुआ है, जो plaintiff है वो file करेगा. और कोई उसके behalf पे file नहीं कर सकता. पर जो crime है वो रॉन्ग अगेंस्ट पब्लिक एट लार्ज है. वो पब्लिक एट लार्ज स्टेट के अगेंस्ट होती है कोई भी क्राइम, और इसका मेन पर्पस होता है ऑफेंडर को पनिश करना. सो क्रिमिनल प्रोसीडिंग अगेंस्ट द रॉन्ग डूअर इज ब्रॉट बाय ऑलवेज ब्रॉट बाय द स्टेट. इन द केस ऑफ टॉर्ट जस्टिस इज मेड बाय अवॉर्डिंग कंपनसेशन टू द इंजर्ड पार्टी, वेयर इज इन द केस ऑफ क्राइम द रॉन्ग डूअर इज पनिश्ड. सो यहाँ पे ये सेल्फ एविडेंट है कि जब प्राइवेट है, सिविल रॉन्ग है और इंडिविजुअल रॉन्ग है, तो जो जस्टिस होगी बाई अवॉर्डिंग द कंपनसेशन अनलिक्विडेटेड डैमेज कंपनसेशन के रूप में दिया जाता है. वही क्राइम इन द केस ऑफ क्राइम रॉन्ग डूअर इज टू पनिश, ही हैज टू गो जेल और ही हैज टू सफर अदर काइंड ऑफ पनिशमेंट. बट देर आर वेरियस रॉन्ग्स विच फॉल इन द डोमेन ऑफ बोथ द लॉर्ड ऑफ टॉट ऑफ क्राइम सॉरी लॉ ऑफ टॉर्ट एंड क्राइम लाइक असॉल्ट, डिफेमेशन, नेग्लिजेंस, न्यूसेंस एंड कॉन्स्पिरेसी. फॉर द पर्पस ऑफ सिविल लाइबिलिटी द रूल ऑफ लॉ ऑफ टॉर्ट विल बी एप्लीकेबल एंड फॉर द पर्पस ऑफ क्रिमिनल लाइबिलिटी द रूल ऑफ लॉ विल बी एप्लीकेबल. आप एक एग्जाम्पल लीजिए, एग्जाम्पल समझते हैं. इफ ए डिग्स ए डिच ऑन द पब्लिक रोड कॉजिंग इनकन्वीनियंस टू द पब्लिक, ए हैज कमिटेड एन ऑफेंस ऑफ public nuisance. If B, a passerby, fall into that ditch and thereby get injured, A's act also become a tort of private nuisance. A will be punished under criminal law and also be liable to compensation B under the law of tort. So now I hope आप समझ गए होंगे क्या difference है दोनों के बीच में. Let's go to the next topic. Tort and breach of contract. A breach of contract results from the breach of duty undertaken by the private parties themselves. Tort, on the other hand, results from the breach of such duty which are not undertaken by the party themselves but which are imposed by law. अब यहाँ पे देखिए द डिफरेंस है tort and breach of contract. सेलमन की डिफिनेशन याद, उन्होंने कहा था कि law of tort is not a breach of कॉन्ट्रैक्ट. क्यों कहा था अब समझिए कि ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में क्या है कि ड्यूटी टू टेक केयर इज टेकन बाय पार्टीज देमसेल्फ. यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट है ए एंड बी के बीच में, और जब वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वो अपने पे एक ड्यूटी डालते हैं कि हम इस कॉन्ट्रैक्ट का ब्रीच नहीं करेंगे. अब ब्रीच करेंगे तो वी हैव जो पार्टी ब्रीच करेगी, रॉन्ग डूअर होगी, वो डैमेज सफर करेगी. पर टॉर्ट में क्या होता है, ड्यूटी नॉट टू ब्रीच द लीगल राइट ऑफ अदर इज नॉट अंडरटेकन बाय द पार्टी देमसेल्फ बट इट इज इम्पोज्ड बाय द लॉ. सो इन एनी केस दे आर नो वन शुड हर्ट नो वन. सो लेट्स गो टू नेक्स्ट डिस्टिंक्शन. इन कॉर्ट इन टॉर्ट द ड्यूटी इज बेस्ड ऑन प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट. Each party owes duty only to the other contracting party, whereas a duty imposed by law of tort is not towards any specific individual but world at large. Contract law of contract mein kya hai? Law of contract is based on the privity of contract. Privity of contract means ki jo do party involved hai
उनकी ड्यूटी टुवर्ड ईच अदर ही है. कोई स्ट्रेंजर आ जाए उन्हें उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, किसी स्ट्रेंजर ने ब्रीच किया उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ड्यूटी सिर्फ टुवर्ड ईच अदर ही है. मैंने ड्यूटी लिया कि मैं आपको 100 किलो राइस पहुंचाऊंगा, आपकी ड्यूटी है कि आप मुझे 500 रुपए उसके लिए देंगी. पर लॉ ऑफ टॉर्ट में ऐसा नहीं है. द पर्सन इज नॉट हैविंग ड्यूटी टूवर्ड अ स्पेसिफिक पर्सन ड्यूटी एट लास्ट, कि वो किसी का लीगल राइट इन्फ्रिंज नहीं करेगा. वो किसी का भी करता है तो उसको डैमेज के लिए पे करना पड़ेगा. इट्स नॉट टूवर्ड स्पेसिफिक कि मैं अपनी बहन की राइट बहन का राइट नहीं इन्फ्रिंज करूँगी, ऐसा नहीं है. मैं किसी का भी राइट लीगल राइट इन्फ्रिंज नहीं करूँगी, ये मेरी ड्यूटी मुझे लॉ ने इम्पोज की है मेरे ऊपर और मुझे ये मानना ही है. Damage is main remedy in both the cases, yes, but in case of breach of contract they may be liquidated, where in the case of tort is always unliquidated. Damage law of contract may be or law of tort may be, जो compensation है remedy है वो क्या है, वो damage है. Injured party को damage मिलेगा, जिसका भी right infringe हुआ है वो damage मिलेगा. पर कॉन्ट्रैक्ट में इट मे बी लिक्विडेटेड और अनलिक्विडेटेड, मोस्टली इट इज लिक्विडेटेड. कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू पता होती है क्या नहीं है, कितना है कितना देना है, और वो अनलिक्विडेड भी हो सकती है, डिपेंड्स. बट इन केस ऑफ टॉर्ट इट विल ऑलवेज बी अनलिक्विडेड. कभी लिक्विडेड डैमेज पे लॉ ऑफ टॉर्ट क्लेम नहीं कर सकते. आपको पता ही नहीं होगा कि आपके साथ क्या हुआ है, तो लिक्विडेड डैमेज वो कैसे होगा. जब कुछ होगा, मानिए आपका न्यूसेंस किसी ने कर दिया, आपकी गाय मर गई, तो अब उसका डैमेज पहले से लिक्विडेड कैसे होगा, वो तो देखना पड़ेगा ना कि किसकी गलती थी, क्या हुआ, क्या खाया उसने, क्या सर्कमस्टांसेस से आपको कितना लॉस हुआ उसके मर जाने से. सो ये सब लेके सिनेरियो में जस्ट डिसाइड करते हैं और उसके बाद डैमेज देते हैं. तो इट इज ऑलवेज अनलिक्विडेटेड. इंटेंशन इज एसेंशियल एलिमेंट इन टॉर्ट इन असेसिंग द डैमेज, बट सेम इज नॉट इन केस ऑफ ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट. यस, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. लॉ ऑफ टॉर्ट में जो एसेंशियल एलिमेंट है वो है इंटेंशन. समटाइम किसी किसी केस में, हर केस में तो नहीं है, पर किसी किसी केस में मैलिशियस प्रोसिक्यूशन में अगर आपका मैलिस ही नहीं रहेगा तो वो फिर टॉर्ट होगा ही नहीं. और आपने क्या इंटेंशन से किसी को नुकसान पहुंचाया है या इनोसेंटली पहुंचाया है, उस पर आपका कंपनसेशन का अमाउंट डिपेंड करेगा. असेसिंग द डैमेज कोर्ट इस चीज़ों को अपने ध्यान में लेती है, पर ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा नहीं होता है. जो उस पर लिखा है, आपका इंटेंशन है नहीं है, आपने जानबूझ के किया इनोसेंटली किया, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है. कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है कि अगर आप ये तोड़ेंगे तो आपके साथ ये होगा, आपको इतना पे करना पड़ेगा. ए टॉर्ट इज अ वॉलेशन इन रेम अगेंस्ट अ वर्ल्ड एट लार्ज. द ड्यूटी टू नॉट टू डिफेंड इज नॉट टूवर्ड एक्स और वाई और जेड. Whoever a defense will be entitled to bring an action against him. A breach of contract is a violation of right in personam, that is against some determinate person. However, sometimes the same wrong is both breach of contract or breach of tort. So, जहाँ तक मुझे लगता है आप ये बात समझ चुके हैं, तो आगे चलते हैं. टॉर्ट एंड ब्रीच ऑफ ट्रस्ट. केस ऑफ ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, बाय ट्रस्ट इज द बेनिफिशियरी कैन क्लेम सच कंपनसेशन व्हिच डिपेंड्स अपॉन द लॉस दैट द ट्रस्ट प्रॉपर्टी हैज सफर्ड, दैट मींस अमाउंट इज लिक्विडेटेड. ऑन द अदर हैंड इन द केस ऑफ टॉर्ट इट इज ऑलवेज अनलिक्विडेटेड. अब ट्रस्ट क्या है, तो अगर ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किसी ट्रस्ट ही ने किया है तो बेनिफिशियरी कंपनसेशन क्लेम कर सकता है. किस चीज़ पे, जो लॉस ट्रस्ट प्रॉपर्टी सफ़र की है बिकॉज ऑफ ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बाय द ट्रस्टी, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट बाय द ट्रस्टी, तो इसमें अमाउंट जो आप देख रहे हैं वो लिक्विडेटेड है. पहले से उसे पता है कि कितने अमाउंट को क्लेम करना है. जब अमाउंट पता चल गया कि अच्छा इसने मेरी ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया है, इसने मेरी प्रॉपर्टी का, मेरी प्रॉपर्टी ने मानिए 20 लाख सफ़र किया है, तो इतना ही अमाउंट वो क्लेम करेगा कोर्ट से लिक्विड डैमेज. एंड दिस इज अ लिक्विड डैमेज. ऑन दैट एंड हैंड अगेन टॉर्ट इज ऑलवेज अनलिक्विडेटेड. सो लेट्स सी रेमेडीज इन टॉर्ट. दे आर टू टाइप ऑफ रेमेडीज, जुडिशियल रेमेडीज एंड एक्सट्राजुडिशियल रेमेडीज. सो लेट्स टेक जुडिशियल रेमेडीज वन बाय वन. फर्स्ट इज अवॉर्डिंग ऑफ डैमेजेस, granting of injunction, restitution of property. These are three kind of judicial
remedies. Now, extrajudicial remedies are those which are available to a party in a certain cases of tort by his own act alone. Example, expulsion of a trespasser, re-entry on land, recaption of goods, distress, damage, feasant, abatement of nuisance, etc. In a tort, beside damages, the court may also grant injunction to the plaintiff to prevent a continuous nuisance. Injunction तो आपको पता ही है कि specific relief act में देखिएगा, there are two type of injunction, temporary injunction and mandatory injunction. चलो, that is a different area. So in law of tort remedies में injunction भी include होता है in the case of continuing nuisance. Thus, an injunction may be granted to prevent a trespass or the continuance of a nuisance, to right to markets, or to the infringement of a copyrights and trademarks, or the publication of libel or uttering of slander, or the disclosure of confidential communication, or you can say wrongful sale or detention of chattel, etc. So in all these cases, court may grant injunction. A specific restitution of property is another remedy in tort. When the plaintiff has wrongfully disposes of his movable and immovable property, the court may order that specific property should be restored back to the plaintiff. So these are the remedies in law of tort. Now, kind of damages. डैमेजेस, कितने टाइप के डैमेजेस होते हैं जो हमें अवार्ड किए जाते हैं, कोर्ट हमें अवार्ड करती है. ये चार टाइप के डैमेजेस हैं, मान लीजिए चार टाइप ऑफ डैमेजेस हैं जो कोर्ट हमें किसी केस में अवार्ड करती है. फर्स्ट इज कंटेम्पशियस डैमेज, सेकेंड इज नॉमिनल डैमेज, थर्ड इज ऑर्डिनरी डैमेज, एंड फोर्थ इज एग्जेम्पलरी डैमेजेस. सो लेट्स सी द फर्स्ट वन. सच डैमेजेस आर अवार्डेड व्हेन इट इज कंसिडर्ड दैट an action should never have been brought. The amount is very small because the court form a very low opinion of plaintiff's claim. For example, the reason for the defendant's battery against the plaintiff is found to be some offensive remark by the plaintiff. Contemptuous damage hoti wo court dena nahi chahti. Court ko ye lagta hai ki ye action lana hi nahi chahiye, ye case file honi hi nahi chahiye thi, क्योंकि उसमें कुछ देने लायक है नहीं. उनको प्लेंटी का केस, कोई केस लगता ही नहीं है. जस्ट बिकॉज उन्हें ये पता होता है कि, जैसे एक एग्जांपल लीजिए कि किसी ने फाइल किया कि बैटरी का केस फाइल किया, तो जज को पता होता है कि प्लेंटिफ ने कुछ ऐसा रिमार्क किया जिसकी वजह से सामने वाले ने उसे मारा. तो इन दिस काइंड ऑफ केस कोर्ट अवार्ड वेरी वेरी स्मॉल ट्रिफलिंग डैमेज. Next, come to the nominal damage. When there has been infringement of plaintiff's legal right, but he has suffered no loss, thereby the law awards give nominal damage in condition of his right. In this, we can see injurious sine domino, means your legal right is for sure has been infringed by anyone, but aapko koi legal damage nahi hui hai. बट आपको कोर्ट बहुत नॉमिनल डैमेज अवार्ड करती है कि आपके, यस आपका राइट था और किसी ने उसे इन्फ्रिंज किया, दो आपने डैमेज सफर किया नहीं किया, ये सेकेंडरी कोई मैटर नहीं होता. आपके लीगल राइट थी और किसी ने इन्फ्रिंज किया, तो कोर्ट आपको बहुत नॉमिनल, बहुत ही कम, नॉमिनल मीन्स बस इन रिकॉग्निशन ऑफ योर लीगल राइट, वो आपको अवार्ड कर देती है. द सम अवार्डेड मे बी ए नॉमिनल, से 1 or 2 rupees. फॉर एग्जाम्पल, इन केस ऑफ इन्फ्रिंजमेंट ऑफ एब्सोल्यूट राइट ऑफ पर्सनल सिक्योरिटी and property, etc. Now come to the third damage, which is also called substantial or compensatory damage. That is, it is a main damage जिसके लिए award दिया जाता है. These are awarded where it is necessary to compensate the plaintiff fairly for the injury he has in fact sustained. The sum awarded may be large or small, equivalent to the sum harm suffered by the plaintiff. The plaintiff's own estimate is regarded as maximum limit. Such damages are called compensatory, as they compensate the plaintiff rather than punishing the wrongdoer, that is punitive. ये main होता है ordinary, इसे substantial
डैमेज भी कहते हैं और कंपेंसेटरी डैमेज भी कहते हैं, जिसके लिए कोर्ट अवार्ड देता है। ये स्मॉल भी हो सकता है, ज़्यादा भी होता है, इक्वल टू हार्म जितना आप सफ़र किए हैं उसके हिसाब से भी हो सकता है। और प्लेंटिव ने जितना अपना एस्टिमेट किया होता है उसका मैक्सिमम होता है, उतना वो मैक्सिमम दे सकते हैं। नाउ कम टू द फोर्थ वन, एग्जेम्पलरी और इज ऑल्सो कॉल्ड प्यूनिटिव और विंडिकेटिव। वेन द डैमेज आर अवॉर्डेड आर इन एक्सेस ऑफ मटेरियल लॉस सफर्ड बाई द प्लेंटिव विथ ए व्यू टू प्रिवेंट सिमिलर बिहेवियर इन फ्यूचर, द डैमेजेस आर नोन एज एग्जेम्पलरी डैमेजेस और यू कैन कॉल इट प्यूनिटिव डैमेजेस और विंडिकेटिव डैमेजेस। सच डैमेजेस आर नॉट कंपेंसेटरी इन नेचर, दे आर रैदर बाई द वे ऑफ पनिशमेंट टू द डिफेंडेंट। सच डैमेजेस आर अवॉर्डेड वेदर द रॉन्ग और इंजुरी इज ऑफ ग्रेव नेचर और इज अकम्पनीड विद द डिलिबरेट इंटेंशन टू इंजुरी और अब्यूज। एग्जाम्पल ग्रॉस डिफेमेशन, सिडक्शन ऑफ मैन्स डॉटर, मैलिशियस प्रोसिक्यूशन, अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट, रॉन्गफुल अरेस्ट एक्सेट्रा, और वैन द इंडस्ट्री विच कॉजेज इंजुरी इज हैजार्डियस और इनहेरेंटली डेंजरस, इन ऑल दिस केस कोर्ट अवार्ड एग्जेम्पलरी डैमेजेस टू टीच अ लेसन टू द रॉन्ग डूअर और सेट एग्जाम्पल फॉर फ्यूचर पीपल। एंड अगेन डैमेजेस कैन बी जनरल डैमेज और स्पेशल डैमेज। जनरल डैमेजेस आर दोज विच द लॉ विल इम्प्लाई इन एवरी वॉलेशन ऑफ लीगल राइट, दे नीड नॉट बी प्रूव्ड बाई एविडेंस, दे अराइज बाई इन्फ्लुएंस ऑफ लॉ इवन दो नो पिक्यूनरी लॉस कैन बी शोन। व्हेनेवर द डिफेंडेंट वॉयलेट्स एनी एब्सोल्यूट लीगल राइट ऑफ प्लेंटिव, जनरल डैमेज टू एट लीस्ट नॉमिनल अमाउंट विल बी इम्प्लाइड। ऑन द अदर हैंड स्पेशल डैमेज आर सच एज द लॉ विल नॉट इन्फर फ्रॉम द नेचर ऑफ एक्ट कंप्लेंट ऑफ, दे मस्ट बी कंप्लेंट ऑन प्लीडिंग एंड प्रूव एट द ट्रायल। द एक्सप्रेशन स्पेशल डैमेज डिनोट्स द एक्चुअल एंड टेम्पोरल लॉस विच हैज इनफैक्ट ऑकर्ड। सच डैमेज इज कॉल्ड एक्सप्रेस लॉस, पर्टिकुलर लॉस, डैमेज इन फैक्ट एक्सेट्रा। फॉर एग्जाम्पल इन एक्शन ब्रॉड फॉर ए पब्लिक न्यूसेंस सच एज ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ रिवर और हाईवे, स्पेशल डैमेज डिनोट्स दैट एक्चुअल एंड पर्टिकुलर लॉस विच द प्लेंटिव मस्ट एलिज एंड प्रूव दैट ही हैज सस्टेन्ड बियॉन्ड वॉट इज सस्टेन्ड बाई द जनरल पब्लिक। आया समझ में कि दो तरह का होता है, जनरल लॉ जो जनरल डैमेज होता है वो बाई सेल्फ एविडेंट, उसके लिए कोई प्रूफ की ज़रूरत नहीं होती है कि हाँ मैंने लॉ सफ़र किया। लाइक इन केस ऑफ एजॉल्ट हमें पर्सनल सिक्योरिटी है, ट्रेस पास है, इन सब केस में हमें डैमेज दिया जाता है। पर इन फ्यू केस जैसे कि हम कोई हार्म एट पब्लिक एट लार्ज हुआ है, जैसे कि किसी रिवर को आप ऑब्स्ट्रैक्ट कर दीजिए, उसमें वो सबको लॉस हो गया, जो भी अगल बगल रहते हैं, जो भी विलेजर्स हैं, सबके लिए वो लॉस है। तो अगर आप इन स्पेशल डैमेज क्लेम करना चाह रहे हैं तो आपको ये प्रूफ करना पड़ेगा कि यू हैव सफर्ड स्पेशल डैमेज ड्यू टू दैट ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ रिवर और अ हाईवे दैट अदर पर्सन जनरल पब्लिक हैज नॉट सफर्ड। इन दैट केस ओनली यू हैव टू गिव एविडेंस, प्रूव एवरीथिंग, एक्चुअल लॉस यू हैव सफर्ड बिकॉज ऑफ दैट ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ रिवर और हाईवे, and after that only court will grant you damage, otherwise no damage at all, no compensation you will be getting. So अब देखते हैं कि this topic is very much important because ये right देता है कि कौन sue कर सकता है, कौन sue नहीं कर सकता है और किसको हम sue नहीं कर सकते हैं। So let's see who cannot sue, कौन टॉर्ट में कौन कौन सू नहीं कर सकता है। ऑर्डिनरली क्या होता है कि ऑल पर्सन आर इंटाइटल्ड टू सू इन टॉर्ट, बट दे आर सर्टेन एक्सेप्शन टू दिस रूल। एग्जांपल ए बैंकक्रप्ट, ए कॉर्पोरेशन, ए चाइल्ड वूम, दे कैन नॉट सू अनदर पर्सन। सो कन्विक्ट इन इंडिया अनलाइक इन इंग्लैंड मे सू। इंग्लैंड में जो कन्विक्ट होता है किसी भी क्राइम का, किसी भी चीज़ का कन्विक्ट होता है, वो कभी भी सू नहीं कर सकता, पर इंडिया में दे आर अलाउड। ए बैंकक्रप्ट इन एक्सेप्शन केस ए बैंकक्रप्ट में सू फॉर पर्सनल रॉन्ग्स इन इंडिया अनलाइक इंग्लैंड, एन एक्शन इन टॉर्ट बाय वन स्पाउस अगेंस्ट द अदर इज मेंटेनेबल। इंग्लैंड में क्या होता है कि हस्बैंड अपनी वाइफ को सू नहीं कर सकते, वाइफ अपने हस्बैंड को सू नहीं कर सकते, इंडिया में ये डिफरेंस नहीं है। वाइफ
can sue her husband and husband can sue her wife for tort. A corporation sue for libel affecting its property or business. वो in case a corporation in case of sue for libel or affecting its property or business वो sue कर, otherwise other case में general वो नहीं कर सकता है. An infant can sue for tort. Infant जो होता है, infant में जो बच्चा पैदा हो गया होता है, छोटा सा होता है, पर child in वो they cannot sue. अब देखते हैं कि किसको हम सू नहीं कर सकते हैं. दे आर सर्टेन क्लासेस ऑफ पर्सन हु कैनॉट बी सूड. एग्जाम्पल फॉरेन सोवेरियंस, एम्बेसडर, पब्लिक ऑफिशियल एंड द स्टेट. हाउ वे द पब्लिक ऑफिशियल फॉर देयर प्राइवेट एक्ट कैन बी सूड. सिमिलरली स्टेट कैन बी सूड फॉर नॉन सोवेरियन फंक्शन. एंड इनफैक्ट इन जनरल इज लाइबल फॉर टॉर्ट इन द सेम मैनर एज एन एडल्ट. However, where the intention, knowledge or malice is an essential ingredient of liability, infancy can be taken as a defense. जहाँ पे कि intention important हो जाता है, knowledge important हो जाती है, malice important हो जाता है, उस केस में जो infant है वो अपनी infancy का defense ले सकता है. Similarly, a lunatic and drunkard can be made liable. A married woman may sue and be sued alone. In India, husband is not liable for the tort of his wife. So, ये पूरा वीडियो एक ओवरऑल एक आइडिया है कि what is law of tort, उसका नेचर क्या है, ये सिविल रॉन्ग है, इसके डैमेजेस कैसे होते, किस फॉर्म में डैमेजेस मिलते हैं, इसमें नेचर क्या है डैमेजेस का, स्पेशल डैमेज अलग है, स्पेशल डैमेज अलग है, किसको हम सू कर सकते हैं, किसको सू नहीं कर सकते हैं, ये डिपेंड करता है. तो एक ओवरऑल व्यू मैंने आपको दे दिया कि what is law of tort and different definition. Now my next video is like Reland versus Fletcher. It is on strict liability and about absolute liability. MC Mehta versus Union of India. My next video will be on this topic and exam mein bahut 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 baar ye question pucha jata hai. So thank you for watching this video.